ये है एप्पल का सबसे फ्यूचरिस्टिक गैजेट। इसमें आप आंखों से कंप्यूटर चला सकते हो, 3D में गेमिंग हो रही है, मेट्रो में बैठ के आप मूवी अपना थिएटर बना लो, आयरन मैन की तरह उंगलियों से भाई आप चीजें चला सकते हो। बाहर से रिकॉर्ड करते हो और मुझे आंखों में दिखा, जैसे वेंकी अगर मेरे को कैच देगा तो मैं आराम से कैच कर सकता हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं। मैं बिल्कुल मजाक नहीं कर रहा, मैं ड्राइव नॉर्मली कर सकता हूँ, पर एप्पल तो एडवाइस नहीं करेगा। बट यार अपने आसपास तो घुमा ले जहाँ पे ट्रैफिक नहीं। एक्सरसाइज करेंगे भाई। 1000 वो भाई तितली आ रही है, भाई तितली। अरे तितली मेरे पास आ रही है। भाई 3D में दिख रहा है तो बहुत अलग सा। अब पीछे बिल्डिंग देखोगे, ऑलमोस्ट जितनी बड़ी बिल्डिंग है उतनी बड़ी मैं स्क्रीन बना के देख सकता हूँ। ओपन वर्कआउट कर। इस कमरे में मैंने ये वाली विंडो सेटअप कर रखी है, यहाँ पे म्यूजिक चला दिया। यहाँ पे पहले से खुल रखी है भाई सेम विंडो। मैंने अपने पूरे घर को एक कंप्यूटर में बदल दिया भाई। मेरी आंखें भाई रियल टाइम में कितनी तगड़ी कैप्चर कर रहा है। इवन आंखें भी झपक रहा हूँ, ज्यादा खोल ली कम खोल ली। मैं मारूं भाई।